हे गाइस, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू वीडियो। तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर इतने सारे डीएम आए ना रिगार्डिंग कि यार एक पीसी बिल्ड लेके आओ जो होने वाला है फ्यूचर प्रूफ। बिल्कुल सही गाइस, आज के टाइम पर एक ग्राफिक कार्ड को बाय करना लाइक आप एक गोल्ड बाय करने जा रहे हो गोल्ड की शॉप पर, ऐसा सीन हो रखा है क्रिएट मतलब ग्राफिक कार्ड के प्राइसिंग को लेकर। तो मैंने कहा क्यों ना यार आप सबकी डिमांड पर एक पीसी बिल्ड बना दिया जाए जो कि होगा बिल्कुल फ्यूचर प्रूफ आपका। और इसके बजट की बात करूं मैं आपको 40 to 45,000 में आपको ये 20 पीसी मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले बताऊंगा आज की वीडियो को हमारा जो लाइक एम है वो है 250 लाइक्स का। आई होप आप लास्ट टाइम की तरह आपकी बात भी पूरा करवा दोगे। मेरा नाम है कशिश और आप देख रहे टेक्नो कैश। अगर आपका भी इंटरेस्ट है ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट में, गेमिंग पीसीज में एंड ऐसे ही इसी कंटेंट में, तो ज्यादा कुछ नहीं करना है यार, नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको प्रेस कर दो और प्रेस करके उसको कर दो ग्रे एंड साथ में बेल आइकन का बटन है उसको प्रेस कर देना, क्योंकि फ्यूचर में आपको ऐसी वीडियो मिलने वाली है और उसकी मिले आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो गाइज बिल्ड स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात बोलूंगा, आपके भी कुछ सजेशंस हो रिगार्डिंग बिल्ड के या किसी भी चीज के सजेशन आपको चाहिए या कोई भी आप किसी भी चीज में कंफ्यूज हो रहे हो तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हो, आपको वहां पर सोल्यूशन जरूर मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइज जो हमारा आज का फर्स्ट कंपोनेंट है वो है प्रोसेसर जिस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं वो है Ryzen 5 5600X। बिल्कुल सही गाइज, ये Ryzen की लेटेस्ट जनरेशन का ही मतलब सीरीज का प्रोसेसर होने वाला है। इसकी मैं स्पेसिफिकेशंस की बात करूं, आपको इसमें 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। इसकी बेस क्लॉक 3.7 है, इसकी बूस्ट क्लॉक 4.6 गीगाहर्ट्ज है। ये DDR4 रैम को सपोर्ट करता है एंड डुअल चैनल को भी सपोर्ट करता है एंड 32 मेगाहर्ट्ज तक की रैम को ये सपोर्ट करता है। और ये एक अनलॉक प्रोसेसर है, इसको आप ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं, इसकी और पोटेंशियल आप निकाल सकते हो। परफॉर्मेंस की बात करें उसकी, आपको सारी ही AAA टाइटल जैसी गेम्स को चलाने की एबिलिटी प्रोसेसर रखता है। एंड बात करूं इसकी मैं वीडियो एडिटिंग की, तो भाई कोई किसी भी टाइप की आप क्रिएटिविटी करो एंड आपको ये 4K तक की एडिटिंग भी करवा देगा, लेकिन 2 से 3 लेयर तक ही हार्डली आप इस पे कर पाओगे। उससे ऊपर मतलब यार थोड़ा सा ये आपको ट्रबल करने शुरू कर देगा। तो 2K तक की तो भाई मक्खन एडिटिंग करो, जैसी मर्जी एडिटिंग करो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अच्छा ग्राफिक कार्ड साथ में पेयर करने के बाद। मैं बात करूं इसकी प्राइसिंग की, हाँ प्राइसिंग से आपको बात करूंगा, साथ में आप इस प्रोसेसर के साथ आप स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो, स्ट्रीमिंग में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब बात करता हूं मैं इसकी प्राइसिंग की, तो आपको ये कैलरन कंप्यूटर से 23,890 रुपीज का देखने को मिल जाएगा। वहां से आप ग्रैब कर सकते हो। हमारी वीडियोस में सारी वेबसाइट आपको ट्रस्टेड बताई जाती है, तो वहां से आप बिल्कुल ही मतलब आराम से बाय कर सकते हो, कोई आपको वहां पर ट्रस्ट इश्यू देखने को नहीं मिलेगा, स्कैम वैम नहीं मिलेगा। एंड एक एडवाइस आपको और दूंगा भाई, Amazon पर यही प्रोसेसर ना आपको 21 से 22,000 के आसपास मिल रहा है और वो बिल्कुल ही स्कैम है भाई। मेरा डीएम भरा पड़ा है स्कैम के पूरे सीन से। तो यार आज के टाइम पर Amazon से बाय करना मतलब भाई किसी जंग से बड़ी चीज नहीं है। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट आइटम की, जो कि है मदरबोर्ड जिस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं वो है MSI का B450 Pro VDH Max। बिल्कुल सही गाइस, ये Ryzen की 5000 सीरीज को सपोर्ट करता है। अपडेट इसका आ चुका है, मैं खुद कर चुका हूँ इस मदरबोर्ड का अपडेट, मैं खुद ये मदरबोर्ड यूज करता हूँ। बिल्कुल डिसेंट सा मदरबोर्ड है, एंट्री लेवल सा मदरबोर्ड है यार। सजेशन दूंगा इससे अच्छा यूज कर लोगे तो ज्यादा अच्छा होगा, मतलब उस पर ओवरक्लॉक भी कर पाओगे। ये आपकी बूस्ट एंड बेस क्लॉक को ही चला दे, वही बहुत बड़ी बात होने वाली है। मैं यार डिसेंट सा मतलब मैं बोलूंगा इससे अच्छा बाय कर लो, इससे भी काम आपका चल जाएगा, लेकिन अगर टोमोहॉक जैसा बाय कर लोगे तो भाई जन्नत है। हाँ बात करूं मैं इसकी प्राइसिंग की, तो आपको ये Amazon के ऊपर से 5700 का देखने को मिल जाएगा, वहां से आप बाय इसको कर सकते हो। सारे लिंक्स ही आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहां से भाई बाय कर लो, थोड़ी सी चैनल को हेल्प हो जाएगी और तो कुछ नहीं होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट आइटम की साइड, जो कि है रैम। तो रैम जिस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं वो है 8 से आने वाली सिंगल स्टिक की 8GB की रैम, जिसकी स्पीड है 3200 मेगाहर्ट्ज पर यार। अभी के लिए हम सिंगल सी की रैम यूज कर रहे हैं अपने बजट को देखते हुए। एंड सेकंड थिंग, इस रैम में आपको अच्छी हीट सिंक देखने को मिल जाएगी, इसको आप ओवरक्लॉक भी बड़े आराम से कर पाओगे। मैं प्राइसिंग की बात करूं तो आपको ये Amazon के ऊपर से ही 2900 की देखने को मिल जाएगी, वहां से आप इसको ले सकते हो। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट आइटम की साइड, जो कि है ग्राफिक कार्ड। भाई नो गाली वाली कमेंट में पहले ही बोल रहा हूं, ये एक फ्यूचर प्रूफ बिल्ड है। इसके साथ आप फ्यूचर में कोई भी
बहुत भी अच्छा कार्ड भी, टॉप एंड का कार्ड भी ऐड कर लोगे, लाइक 30-80 से कार्ड भी आप ऐड कर लोगे ना, तो आपको बोटलनेक देखने को नहीं मिलने वाला। तो थोड़ा सा मदरबोर्ड और अच्छा यूज कर लेना साथ में। अभी के लिए डिस्प्ले के लिए हम यूज कर रहे हैं 710 GT 710 ASUS की तरफ से आने वाला। भाई देखो ठीक है ना, पहले ही कह रहा हूँ, आप सबकी डिमांड है मैं पीसी लेके आऊँ, मैं ऐसे बिल्ड नहीं करता। लेकिन अभी के लिए अगर आप प्लान कर रहे हो एक पीसी बिल्ड बाय करने का और आपका बजट 70,000 का है, 60,000 का है, तो आप इसको कंसीडर कर सकते हो। बाद में जब प्राइसिंग डाउन होंगे तो आप एक 20,000 25,000 लाइक 1660 सुपर, 1660 Ti, 2060 ऐसा कार्ड जो आने वाला है बजट में इन फ्यूचर, वो ऐड करोगे तो आपका ये पीसी बीस्ट बनने वाला है। अभी के लिए सिर्फ डिस्प्ले के लिए कार्ड होने वाला है, डिस्प्ले आपको देगा, वो बात अलग है। बहुत से यूट्यूबर जिसके साथ भी बेंचमार्क्स डाल रहे हैं, ये भी आपको वेलोरेंट पे 60 FPS दे देता है, लेकिन मैं गेमिंग के लिए आपको सजेस्ट करूंगा नहीं वाला कार्ड, जस्ट डिस्प्ले के लिए है। बस वेट करो ये बिल्ड करने के बाद कब प्राइस कम हो ग्राफिक कार्ड के, तब आप ग्राफिक कार्ड बाय कर सकते हो। इसकी प्राइसिंग की बात करूं मैं, आपको 4000 का आपको ये प्राइम एबीजी से देखने को मिल जाएगा, वहां से आप इसको ले सकते हो। तो अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट आइटम से, जो कि है पावर सप्लाई। पावर सप्लाई जिस बिल्ड में यूज कर रहे हैं वो है कूलर मास्टर तरफ से 550 वॉट की ब्रॉन्ज 80+ सर्टिफाइड पावर सप्लाई। इस बिल्ड के लिए मोर देन इनफ है। यहाँ तक कि आप 2060 कार्ड भी आप ऐड कर लोगे फ्यूचर में, तो वो बड़े मजे से चलाने वाली है। बात करूं मैं इसकी प्राइसिंग की आपसे, तो इसकी प्राइसिंग हमें देखने को मिल जाएगी प्राइम एबीजी से 3600 की, बड़े आराम से वहां से आप बाय इसको कर सकते हो। तो भाई अब आ गई है बात सारी स्टोरेज पे। जो स्टोरेज इसमें हम यूज कर रहे हैं वो है हार्ड ड्राइव। मतलब यार बड़े बहुत स्टिक था, ये चीजें आप फ्यूचर में भी अपग्रेड कर सकते हो। तो अभी के लिए हम एक सीक्रेट की तरफ से आने वाली 1 TB की हार्ड ड्राइव यूज कर रहे हैं 7200 RPM पे। बाकी आपकी चॉइस है, आपने SSD करनी है, आपका बजट है। अभी के लिए हम यही यूज कर रहे हैं। इसकी प्राइसिंग की बात करूं मैं आपसे, तो आपको Amazon के ऊपर ही 3100 की देखने को मिल जाएगी। बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है भाई, बाय कर लो। शायद से आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिले या ना मिले, मतलब आप खुद सर्च करना, आपको Amazon पर मिल जाएगी। अब मैं चलता हूं अपने नेक्स्ट आइटम की साइड, जो कि है कैबिनेट। तो भाई इस पूरे बिल्ड की कह लो RGB के नशे तड़का वड़का सब है ये कैबिनेट। मतलब देखो ये भी आपकी चॉइस है। मैं जो यूज कर रहा हूँ डील में जो ये आ रही है आपकी बार, हम जो यूज कर रहे हैं एंटी स्पोर्ट्स की 211 आइस 211 TG या AG ऐसे समथिंग करके है। फ्रंट में आपको एक ARGB फैन, फ्रंट में ही आपको RGB ARGB स्ट्रिप देखने को मिल जाएगी। साइड में आपको टेम्पर ग्लास, PSU श्राउड एंड आपको एक एग्जॉस्ट फैन देखने को मिल जाता है ARGB वाला ही। प्राइसिंग की बात करूं मैं इस पूरे कैबिनेट की, तो आपको ये 3100 का देखने को मिल जाएगा Amazon के ऊपर से ही, तो वहां से आप बाय कर सकते हो। यहां पर होता है देखो हमारा पीसी बिल्ड बिल्कुल ही कंप्लीट। बात करूं इस पीसी बिल्ड की आपको फ्यूचर में क्या परफॉर्मेंस मिलने वाली, तो भाई ये वाला आपको स्ट्रीमिंग करवा के देगा, ये वाला आपको एडिटिंग 2K तक की करवा के देगा, ये वाला पीसी आपको गेमिंग करवा के देगा, हर एक टाइप की। अब बात करता हूं अभी के लिए आप इस पे क्या क्या काम कर सकते हो। अभी के लिए देखो आप डेली टास्क कर सकते हो। अगर आप GT 1030 से कार्ड अभी के लिए यूज कर लोगे तो आप यार फ्री फायर जैसी गेम की स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो, लेकिन आपको थोड़े से बोटलनेक इशू देखने को मिलेंगे साथ में। तो यार यही बोलूंगा, अभी सिर्फ आप 710 ही यूज करो, जस्ट यूज कर लो, डेली टास्क अपने आराम से कर सकते हो, नेट चला सकते हो, ब्राउजिंग सर्फिंग सब कर सकते हो। रह जाएगी गेमिंग, उसके लिए आपको एक कार्ड ऐड करना पड़ेगा अच्छा, फिर आप मजे से गेमिंग भी करो। तो ये है हमारा आपकी डिमांड पर फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड, जो कि आपको 40 to 45,000 में मिलने वाला है, जो मैंने वेबसाइट दी है वहीं से। बाकी आप लोकल मार्केट से ट्राई कर सकते हो, क्या पता आपको वहां से बेस्ट प्राइस मिल जाए। तो अब करते हैं वीडियो को एंड। वीडियो को एंड करने से पहले हम बात करते हैं आज की कमेंट की। जो हमारा आज का कमेंट है जो हमने फीचर करा है वो है, जो हमारा आज का कमेंट फीचर होता है वो है इंडियन गेमर TM7 तरफ से, ब्रो आई लाइक योर कंटेंट एंड इट्स हेल्प मी टू बिल्ड माय ओन पीसी, थैंक्स फॉर द वीडियो। भाई आप सभी के लिए वीडियो बनती है, ऐसे ही वीडियो को देखी जाओ। एंड 3000 हो चुके हैं, प्रेस करके सब्सक्राइब बटन, 4000 भी फटाफट से सब्सक्राइबर आप करवा दीजिए। मिलता हूं आपको नेक्स्ट किसी ऐसी वीडियो में। आई होप आपने लाइक एम भी हमारा आज का कंप्लीट करवा दिया होगा। तो भाई टेंशन नहीं किया है, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में जल्द से जल्द। तब तक के लिए बाय बाय। फटाफट से सब्सक्राइब करो एंड लाइक करो वीडियो को एंड हिट द बेल आइकन फॉर एनी अपडेट। तो चलिए गाइस, मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ गाइस, ऑलवेज गिव योर बेस्ट।